तो क्या तुमने सोचा है कि जो बड़े लोग होते हैं ये सोते वक्त इतने खर्राटे क्यों मारते हैं? और धीरे धीरे भी नहीं लेते खर्राटे, भाई साहब इतनी जोर से खर्राटे मारेंगे कि आगे के 3 घरों तक आवाज जाती है। तो देखो तो क्या होता है, जब हम जाग रहे होते हैं तब हमारे सारे मसल्स लगे पड़े होते हैं अपने अपने काम में, लेकिन जब हम सो जाते हैं तब ये सारे मसल्स रिलैक्स मोड में चल जाते हैं। और जब गले की मसल रिलैक्स मोड में जाती है तब जहाँ से हवा जाती है वो जगह थोड़ी सिकुड़ जाएगी। अब होगा यह है कि जब हवा अंदर जाएगी तो वो जगह कम होने की वजह से यहाँ प्रेशर बनाएगी और प्रेशर की वजह से ये रिलैक्स मसल धुड़ धुड़ करके वाइब्रेट होने लगेगी। तो बस जनरेटर चालू। मम्मी यार